अगर कभी पेड़ के छेद से बाहर झांकती ऐसी आंख दिखाई दे तो समझ जाना अंदर कोई चिड़िया बंद है जिसे इसी के पार्टनर ने कैद किया है। जी हाँ, अल्लाह की बनाई इस हॉर्नबिल चिड़िया का ये अनोखा अंदाज आपको हैरत में डाल देगा। दरअसल जब हॉर्नबिल प्रजाति का जोड़ा अंडे देने की जगह तलाश करता है तो फीमेल हॉर्नबिल किसी पेड़ के अंदर चली जाती है। इसके बाद मेल हॉर्नबिल मिट्टी लाकर उस पेड़ के छेद को छोटा कर देता है ताकि होने वाले अंडे और मां महफूज रहें। फीमेल हॉर्नबिल तब तक उस होल में रहती है जब तक उसके चूजे बड़े न हो जाएं। इस दौरान मेल हॉर्नबिल बाहर से खाने की तलाश करता है और उसी छोटे से छेद से अपने परिवार को खिलाता है। ये सिलसिला कई महीनों तक चलता है और जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो माँ उस दीवार को तोड़कर पूरे परिवार के साथ फुर हो जाती है। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है।